दोस्तों, क्या आपके मोबाइल पर भी जब भी मैसेज या फिर कॉल आता है तो आवाज़ नहीं आ रही है और आप इस प्रॉब्लम को ठीक करना चाहते हैं तो आप सही वीडियो पर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, कई बार अपने स्मार्टफोन में कुछ सेटिंग चेंज होने के कारण जब भी हमें कोई मैसेज या फिर कॉल आता है तो रिंगटोन नहीं बजता है। तो ऐसे में हम परेशान हो जाते हैं कि ये मेरे मोबाइल फ़ोन को क्या हो गया है। डोंट वरी गाइस, आज मैं आपको इस प्रॉब्लम का सलूशन बताने वाला हूँ। आप किस तरह इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सेटिंग्स एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। सेटिंग्स एप्लीकेशन जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ से आपको इस पेज को स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप उस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको इन सभी ऑप्शंस को ऑन रखना है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ये ऑप्शंस ऑफ है तो इसको ऑन कर लीजिए। जैसे आप इन सभी ऑप्शंस को ऑन करेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। फिर भी अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो ऊपर आपको 3 सेटिंग्स दिखाई देंगे। पहला तो है म्यूट, सेकेंड वन वाइब्रेट व्हेन साइलेंट एंड थर्ड वन वाइब्रेट व्हेन रिंगिंग। तो यहाँ से आपको पहले वाले ऑप्शन को ऑफ़ रखना है। अगर आपके स्मार्टफोन में ये ऑप्शन ऑन है तो इसको ऑफ़ कीजिए, क्योंकि इसके कारण आपके मोबाइल फ़ोन में जब भी कोई मैसेज या फिर कॉल आता है तो आवाज़ नहीं सुनाई देता। जैसे आप इस सेटिंग को ऑफ़ करेंगे तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। फिर भी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो अब मैं आपको दूसरी सेटिंग बताऊंगा। इसके लिए आपको इस पेज को स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा डू नॉट डिस्टर्ब। तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं इन डू नॉट डिस्टर्ब मोड इनकमिंग कॉल्स, SMS, मैसेजेस एंड नोटिफिकेशंस विल बी म्यूटेड एंड द फोन कैन नॉट बी ओपन अप व्हेन द स्क्रीन इज़ ऑफ, एक्सपेक्ट फॉर अलॉट डिस्टर्बेंसेस। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं जब भी आप डू नॉट डिस्टर्ब मोड को ऑन करते हैं, जब भी आपके मोबाइल फ़ोन में कॉल, SMS, नोटिफिकेशन आता है तो आपको पता नहीं चलता। तो यहाँ से आपको इस ऑप्शन को ऑफ़ रखना है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन है तो इसको ऑफ़ कर लीजिए। जैसे आप इन सेटिंग को करेंगे तो आपका मोबाइल ठीक हो जाएगा। फिर भी आपका मोबाइल ठीक नहीं हुआ है तो डोंट वरी गैस, बस आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रिस्टार्ट कर देना है। जैसे आप इन सभी सेटिंग को करेंगे तो 100% आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग इट।